हेलो गाइस, आज हम लोग राजगीर के ग्लास ब्रिज घूमने आए हैं, नेचर सफारी। तो फाइनली एंट्री कर चुके हैं, तो चलिए नज़ारा दिखाते हैं। होके तैथों दूर मैं खोया अपने आप नू, अद्धा हिस्सा मेरे दिल दा होया तेरे खिलाफ क्यों। अद्धा दिल चाहुंदा ए तैनू करनी चाहुंदा बात क्यों। तारियां दी रोशनी दे वांगू